इतना अच्छा लग रहा है वेदर देख के। पूरा दिन भर ऐसे बारिश हो रहा है एंड इतना हवा आ रहा है यहाँ से। सब बिल्कनी में खड़े हैं एंड सब पूरा भीग गया। चल चल लगा बेलकनी दो जरा लगा जल आसছে। हाय फ्रेंड्स, तो अभी बहुत टाइम बाद आई हूँ। तो देखो ये इंसान मोमो ऑर्डर किया था वाओ मोमो से, क्योंकि आज खाना बनाने का सच में किसी को मन नहीं हो रहा था और रोटी चावल मन भी नहीं हो रहा था, तो स्टीम मोमो ऑर्डर किए हैं। कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है कोविड में ये सब खाने से? नहीं ना। तो ये सब कुछ प्रॉब्लम नहीं है। एंड एक गोभी पराठा ऑर्डर की है, तो एक में हाफ हाफ करके और मोमो प्लेट। तो ये देखो ये भी बहुत खुश है। तो चलिए हम लोग कर लेते हैं। इसके लिए हम लोग नीचे बैठे हैं क्योंकि पूरा फैलाएगी, तो इसीलिए एक चिकन स्टीम मोमो, एक वेज स्टीम मोमो, बट फ्राइड अच्छा नहीं है, एंड एक गोभी का पराठा। तो इसको देखो इसको देखो। तो चलिए हम लोग डिनर कर लेते हैं। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो नहा के फ्रेश हो गई हूँ, 9:30 हो गया है टाइम। तो अभी मेरा पूजा भी हो गया है, देख सकते हैं। प्रसादी भी भगवान को दे दी हूँ, अगरबत्ती वो सब भी कर चुकी हूँ। तो आज बहुत दिन बाद मैं शैम्पू की हूँ, ऑलमोस्ट 1 वीक हो गया है। उसके बाद मैं शैम्पू की हूँ। शैम्पू करके मुंडी थोड़ा सा हल्का लग रहा है। इतना मतलब शैम्पू करा नहीं जा रहा था, मतलब बाल सारा ऐसे स्टिकी हो गया था। अभी भी बहुत सारा डैंड्रफ आपको मिलेगा देखने में। तो देखते हैं आज अगर थोड़ा भी मतलब अच्छा लगता है तो कल मैं सैटरडे पार्लर जाऊंगी। मेरा तो हो जा रहा है 1 वीक मोर देन। तो देखते शशांक से पूछना पड़ेगा कि बाहर निकल सकती हूँ कि नहीं है। तो चलिए अभी रिद्धि को थोड़ा सा पढ़ा लेती हूँ। चलो, तो अभी रिद्धि के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करती हूँ एंड उसके बाद देखते हैं। इसका अच्छा नहीं लग रहा है अभी भी। हाई बोलो दो, एक बार हाई बोलो, एक बार हाई बोलो दो। उसको अभी भी अच्छा नहीं लग रहा है। नहीं करते बस। देखिए क्या कर रही है। बाहर एक दो बार पूरा अंधेरा हो जा रहा है, एक दो बार पूरा धूप निकल रहा है। तो ये सारा आप देख सकते हैं पूरा निकाली है, कर रही है फिर से, सब कुछ निकाली है। कुछ पैक करना है। हाँ, इसको सब कुछ करना है, खुद करना है। कल से बोल रही है कि मेरा वो अभी ढूंढ के देख रही है, एक भी फेंक नहीं रही है। आधा टूटा हुआ है, देख सकते हैं इसमें। एंड इसमें एक पूरा भर्ती है, मैं इसको दिखा रही हूँ। इसका ज़्यादा है एक। तो सत्संग फिर से स्टार्ट हो गया है। लो चलो বাবু, নোংরা কিন্তু ঢালবি না, কিন্তু স্নান করেছিস কিন্তু। বলো क्या और क्या डालो? हाँ सब ওইগুলো আর দরকার নেই, এগুলো ভালো খেলনা। কোনটা? और आनिश ना। दोनों में झगड़ा हो रहा है। ये बोल रही है फेंकेंगे, वो बोल रही है कि सब लेके चलो। বাবু এগুলো ফেল, এবার এগুলো আর করিস না, আর সময় নেই। এগুলো সব ফেলতে হবে। এই আর খুলিস না, ওটা নিয়ে যাবো, ওটা তোর নিয়ে যাবো। ওগুলো বেছে রেখেছি আমি। सब रख रही है और हम लोग बैठे हैं। सब फेंक क्या दे, इसको क्या लेके जाऊंगी बोलो। কি হলো বাবু? সব অমনি করে রাখো বললে হবে না। ওই বন্দুকটা নিয়ে যেতে হবে। বন্দুকের গুলি নাই, বন্দুকটা নিয়ে কি করবে? বন্দুকটা ঢুকিয়ে দে, বন্দুকটার মধ্যে ঢুকিয়ে দে, ওই বাস্কের মধ্যে ঢুকিয়ে দে। বন্দুকটা বাস্কের মধ্যে ঢুকিয়ে দে।
पागल हो जाएंगे आप। दे बेटे दे, दुखी दीदी। कचरा को फेंको। ये सब ये था वो केक का मेजरमेंट का तुम्हारा। चलो अभी तक हम लोग का 4 हुआ है, तो मैक्सिमम रिद्धि का ही हुआ है, मेरा अभी ड्रेस बाकी है। मेरे पापा बोल रहे थे कि क्या है ये 1 साल के लिए आई है, 5-6 बैग होगा, बट देखो हालत क्या है अभी। देखो इसको, देखो देखो এটা এই চেয়ারটা নিয়ে যাবি? বক্সের ভেতরে যেগুলো তুই বক্সের ভেতরে রাখবি সেগুলো কিন্তু নিয়ে যাবো আমি, বাকিগুলো কিন্তু আরেকটাও নিয়ে যাবো না, সব ফেলে দিয়ে চলে যাবো। চেয়ারটাকে বক্সে ঢোকা। तो हाय फ्रेंड्स, अभी तो रात हो चुका है, अभी 8 o'clock हो चुका है। तो आज का कोई वीडियो मैंने अपलोड नहीं किया है क्योंकि आज अचानक से मतलब 11 o'clock के अराउंड मैंने वीडियो थोड़ा थोड़ा शूट करके भी रखा था, बट बिल्कुल आगे का और शूट करने का मन नहीं हुआ, एडिट करने का भी मन नहीं हुआ। उस टाइम ज़्यादा मतलब अचानक से बहुत ज़्यादा फीवर आ गया और उसके बाद वॉमिटिंग स्टार्ट हो गया, तो इसीलिए मैं और कुछ की नहीं हूँ। उसके बाद मेडिसिन खाई हूँ, खाना वैसे कुछ खाई नहीं हूँ। उस टाइम मुझे बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा था, इतना वॉमिटिंग हो रहा था, मैं ORS ली थी और कुछ खाई नहीं हूँ। शशांक का भी उतना अच्छा नहीं था, अचानक से फिर से आज ज़्यादा उसको खराब लगा, तो वही अभी रात में भी किसी को खाने का कुछ मन नहीं है। तो मैं रिद्धि के लिए एक सूप बनाती हूँ ऑलवेज, जब उसको मन नहीं होता है कभी कभी खाने के लिए, या उसको भी कभी कभी फीवर लगता है, तो उस टाइम मैं वो सूप बनाती हूँ। तो उस सूप के साथ मैं और थोड़ा सा इधर उधर करके आज हमारे लिए भी जो भी घर में है उसी के हिसाब से बनाऊंगी, क्योंकि रोटी सब्जी जो सुबह का जो मम्मी दाल चावल फिर सब्जी ये सब की थी, क्या क्या सब पूरा है, और वो कल रहने से कोई खाएगा नहीं, वो फेंका ही जाएगा, मुझे पता है। तो बस वही तो अभी सूप बना रही हूँ। तो मैं कैसे क्या बना रही हूँ आप भी इस प्रोसेस में एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। हम लोग ये कभी कभी करते हैं, ये वेज सूप है, तो मतलब सबको ये खा सकता है, बहुत सिंपल सा है, एंड बच्चों के लिए ये आप दे सकते हो, जो जो बच्चे को मतलब खांसी या थोड़ा सा ऐसे फ्लू टाइप का, ऐसे यूजुअली भी आप दे सकते हो बच्चे को। तो चलिए मैं ये बनाती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं कैरेट ली हूँ, मैं 4 बड़े बड़े कैरेट ली हूँ दहेज का, उसको ऐसे छोटा छोटा टुकड़ों में ऐसे करके काट दी हूँ, ज़्यादा कुछ मतलब फाइनली चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। एक बड़ा साइज का टमाटर ली हूँ, थोड़ा सा बीन्स था वो बीन्स ली हूँ, एक ऑनियन ली हूँ, 4-5 गार्लिक को ली हूँ, गार्लिक को ऐसे ऐसे पीसेस में काट की हूँ, एंड ½ इंच करीब अदरक ली हूँ। तो ये सब डाल के और मेरे पास स्पिनच था, तो स्पिनच को भी वॉश कर दी हूँ अच्छा से, तो ये स्पिनच ली हूँ, तो सब मिला के मैं एक सूप बनाऊंगी। तो चलिए कैसे क्या बनाते हैं आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ। तो मैं छोटा वाला प्रेशर कुकर ली हूँ, ठीक है। तो इस प्रेशर कुकर में अभी से मैं जो वाइट ऑयल है थोड़ा सा दूंगी, ज़्यादा तो इसमें चाहिए नहीं, प्रेशर कुकर में कर रही हूँ, आप कढ़ाई में भी कर सकते हैं। तो जल्दी मुझे बनाना है, रिद्धि भी खाएगी, तो 2 छोटा छोटा स्पून में उसके हिसाब से देख, तो एकदम कम, ये देखिए इतना इतना मैं ली हूँ, इसको पूरा अच्छा से गर्म करूँगी। तो जब तक ऑयल गर्म हो जाता है, गर्म होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या करूँगी, और स्पून ले लेती हूँ। प्रेशर कुक करने से क्या मतलब आपको बहुत जल्दी हो जाएगा। तो गरम हो चुका है, अभी क्या करूँगी, अदरक और लहसुन को मैं डाल दूँगी। अदरक लहसुन को डालने के बाद फ्लेम अभी हाई रहेगा। उसके बाद मैं क्या करूँगी, ये थोड़ा से रेड होने तक मैं इसको थोड़ा सा मिलाऊंगी।
एंड आप तो देख के अब तक समझ ही गए हो क्योंकि ये जो इसमें कितना फूड वैल्यू है, तो ये मैं अलग से बोल नहीं रही हूँ, सबको ही पता है कि कैरेट, स्पिनच, फिर टमाटर, बीन्स, ये सब में गार्लिक, ये सब में कितना फूड वैल्यू है, तो सब कुछ मैं उसी हिसाब से दी हूँ। तो चलिए ये मैं करती हूँ। तो ये मेरा अभी रेड हो चुका है। अभी मैं क्या करूँगी, फ्लेम मेरा हाई रहेगा, अभी मैं ऑनियन को दे दूँगी एंड थोड़ा सा सॉल्ट दे दूँगी। तो क्या होगा, अनियन जलेगा नहीं। एंड हाँ, अगर आप देख रहे हो कि बहुत ज़्यादा गर्म हो गया पैन, तो थोड़ा सा मैं मीडियम कर दूँगी। मेरा पैन अभी बहुत ज़्यादा गर्म हो गया। तो अभी क्या करूँगी, इसके साथ मैं पिंक सॉल्ट डाल दूँगी। तो पिंक सॉल्ट डालने से क्या होगा, वो नरम हो जाएगा। एकदम ही बहुत कम सॉल्ट डाली हूँ। एंड ये जो सब्जी है, मेरा सब सारा वेजिटेबल्स मैं वॉश करके कट की हूँ। मैं ऑलवेज क्या करती हूँ, वॉश करती हूँ एंड देन मैं कट करती हूँ। कट करने के बाद मैं कभी भी मतलब नहीं करती हूँ, मतलब वॉश नहीं करती हूँ। मैं पहले ही अच्छा से वॉश कर लेती हूँ, भले ही वो पोटैटो हो या भले ही वो जो भी हो, जो भी वेजिटेबल्स हो। तो ऑनियन थोड़ा थोड़ा जब लाल रेड होके आएगा, तो मैं बाकी का सब दे दूँगी। तो अभी मैं क्या करूँगी, मेरा रेड होके है। अभी मैं क्या करूँगी, एक साथ सब दे दूँगी। मैं प्रेशर कुक इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि कैरेट सॉफ्ट होने में टाइम लगता है, तो इसीलिए मैं प्रेशर कुक। तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि हम लोग रात में सूप ही लेंगे, तो इसलिए। और शशांक थोड़ा सा ब्रेड के साथ लेगा। तो मेरे पास घर में गार्लिक बटर है, तो उसको मैं ब्रेड को थोड़ा से रोस्ट कर दूँगी गार्लिक बटर के साथ, तो सेक दूँगी। एंड मैं मम्मी सब हम लोग सूप ही लेंगे। और रिद्धि को देखते हैं, अगर वो सूप खा लेती है तो पीती है तो ठीक है, अदरवाइज उसके लिए देखते हैं। तो अभी इसको मैं अच्छा से थोड़ा से 2-4 मिनट इसको फ्राई करूँगी। तो अभी उसको ज़्यादा मतलब फ्राई होने की ज़रूरत नहीं है। अभी उसके साथ मैं स्पिनच को भी दे दूँगी। ये प्रेशर कुकर थोड़ा सा छोटा हो गया, बट हाँ कुछ नहीं है, लग जाएगा। तो और थोड़ा सा सॉल्ट डाल दूँगी। डालने के बाद मैं सीटी दे दूँगी। अभी मैं क्या करूँगी, इसको फ्लेम लो कर दूँगी। थोड़ा से पानी दूँगी, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी पानी होगा। तो थोड़ा सा, आधा कप भी नहीं, इसके एकदम 1/4 कप पानी दे दी हूँ। और उसको अभी प्रेशर कुक होने दूँगी। तो चलिए अभी इसको 2 सीटी के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि बाकी का प्रोसेस। तो आप देख सकते हैं बॉइल्ड होने के बाद जस्ट इसका स्ट्रक्चर ऐसा है। तो किसी के पास अगर हैंड ब्लेंड जो मिक्स है वो देने से बहुत इजीली हो जाएगा, मेरे पास तो नहीं है। तो मैं इसको क्या करूँगी, ग्राइंडिंग में अभी ग्राइंडिंग करूँगी एंड पूरा पेस्ट बनाऊँगी। तो इसमें क्या होगा कि आपका जो फूड वैल्यू है वो पूरा ही रहेगा, मतलब पानी भी जो भी यहाँ पे यूज हुआ है मैं पूरा ही यूज करूँगी, तो कुछ भी मैं फेंकूंगी नहीं। तो ऐसे करने से मुझे लगता है कि ज़्यादा मुझे बहुत पसंद है, रादर देन की पहले ही आप इसको पेस्ट बना लो एंड देन बनाओ, उसमें मुझे उतना अच्छा नहीं लगता। तो चलिए अभी मैं इसको पेस्ट बना लेती हूँ। तो मैं बड़ा वाला जार में पेस्ट की हूँ। तो बड़ा वाला जार में पेस्ट करने के बाद ऐसे टाइप का आया है। तो चलिए अभी मैं कढ़ाई में थोड़ा से बटर डाल के इसको अच्छा से मिला के बॉईल होने दे दूंगी। मतलब थोड़ा से ये जब उबाल आएगा तो मैं रिद्धि के लिए निकाल के फिर हम लोग के लिए बैक प्लेट पर मिलाऊंगी। तो बटर मैं दे सकते हैं, मैं इतना बटर दी हूँ। तो अभी क्या करूँगी, स्पैचुला ले लूँगी, पानी को भी दे देते हैं। अच्छा अभी मैं क्या करूँगी, इसको अच्छा से
मिलाऊंगी। अगर थोड़ा पानी लगेगा तो पानी दूंगी, क्योंकि ये थोड़ा ठीक हो गया है। इसको थोड़ा से ये जो लग के है ये पानी में थोड़ा सा डाल के इसको उबालने दूंगी। चलिए मैं इसको पानी मिला लेती हूँ। तो थोड़ा सा उबालने दे दी हूँ, अभी 2-4 मिनट में हो जाएगा। तो कंसिस्टेंसी जस्ट इसका ऐसा है। तो सॉल्ट एंड जो भी आप यूज़ करोगे वो अपना हिसाब से। मैं इसके साथ और 2-4 चीज़ यूज़ करूँगी। मतलब ये तो वेजिटेबल्स किसी को भी उतना पसंद नहीं है, तो उसको टेस्ट को तो आपको थोड़ा सा इन्हांस करके देना ही पड़ेगा, राइट। तो उसी के हिसाब से मैं थोड़ा से बाकी का और चीज़ मिलाऊंगी थोड़ा से। तो मैं क्या क्या मिलाती हूँ आपको मैं ये मिक्स हर्ब यूज़ करूँगी, पिज़्ज़ा ऑरिगेनो का, एंड ब्लैक पेपर यूज़ करूँगी, एंड क्रीम में यूज़ करूँगी। तो अभी मैं क्रीम यूज़ कर दूंगी और बाकी दो का मैं रिद्धि खाने के बाद मैं इसको मिलाऊंगी। तो अभी मैं रिद्धि को पहले खिला लूँगी। उबाल आ गया है, अभी मैं फ्लेम को थोड़ा से कम कर दूँगी। खाने के बाद अभी मैं थोड़ा आधा दी हूँ। तो देने के बाद इसको अच्छा से मिलाऊंगी। तो देखते हैं ये अगर खा लेती है तो अच्छा है, तो मेरा थोड़ा सा शांति है। अदरवाइज देखते हैं। बहुत टेस्टी हुआ है। अभी मतलब अगर आप खाओगे गरम गरम तो टेस्ट लगेगा, उसके बाद तो मैं बाकी का थोड़ा सा तीखा करूँगी, तो उसमें और भी अच्छा लगेगा। तो चलिए मैं रिद्धि को खिला लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा सूप एकदम रेडी हो गया है। मैं और वो स्टेप दिखाने भूल गई थी। तो मैं देख सकते हैं यहाँ पे मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स यूज़ की हूँ, ब्लैक पेपर यूज़ की हूँ इसमें, एंड आपका क्रीम तो पहले ही यूज़ की थी। तो मैं ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो जो पिज़्ज़ा का है ये यूज़ की हूँ। रिद्धि को 2-4 बार देने के बाद एज यूजल उसको मन नहीं है ना, उसका खांसी अभी भी है, बहुत कफ एंड कोल्ड भी है, तो इसीलिए, और उसका तो ऐसे ही खाने में प्रॉब्लम है। तो चलिए मैं इसको अभी बंद कर दूंगी। तो चलिए मेरा सूप पूरा रेडी है। अभी खाने के बाद देखते हैं कैसे क्या रिव्यू होता है। तो देख सकते हैं पूरा भाप उठ रहा है, अभी भी पूरा भाप उठ रहा है। तो चलिए अभी टेस्ट करके बताते हैं। तो आज है नेक्स्ट डे मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं नहा के फ्रेश हो गई हूँ। अभी टाइम हो चुका है 9:30, एंड कल रिव्यू दे नहीं पाई थी। तो कल एक्चुअली वो सूप खाने के बाद आप बिलीव नहीं करोगे मुझे इतना अच्छा लगा, क्योंकि मैं इसका पूरा रिव्यू दे रही हूँ। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, एंड बेबी लोग को आप ये जरूर से दीजिएगा। अगर कभी भी मन नहीं हो रहा है, ये बहुत जल्दी है। अगर कटिंग नहीं भी किएंगे, प्रेशर कुक तो करेंगे ना, तो उसीलिए क्या होगा, बहुत जल्दी बॉयल हो जाएगा। क्रीम अगर नहीं भी देंगे तो घर में अगर थोड़ा सा मिल्क या बटर मिल्क कुछ रहा तो वो भी आप डाल सकते हैं। तो बस वही है। तो आज वीडियो मैं ज़्यादा एंड नहीं कर रही हूँ। मैं रिद्धि अभी भी थोड़ा सा ठीक नहीं है, बाकी हम सब आज पूरा ठीक है। फिंगर क्रॉस की हम लोग ठीक रहे। जब भी मैं बोलती हूँ उसके बाद कुछ ना कुछ हो जाता है। तो आज सब ठीक है। तो अभी हम लोग ब्रेकफास्ट में वही बॉयल्ड एग, देखते हैं ऑरेंज बनाना कुछ लूँगी, वो जूस खाएगी। तो बस यही है। तो चलिए आज वीडियो एंड नहीं करती हूँ, मतलब ज़्यादा लंबा नहीं करती हूँ, वीडियो एंड करती हूँ। कल फिर एक नया इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ आपके साथ मैं बात करूँगी। एंड आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। बाय बाय।